રાજ્યમાં હજુ પણ 24 કલાક માટે ભારે વરસાદની આગાહી આપવામાં આવી છે। દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રમાં વરસાદની આગાહી છે। છોટાઉદેપુર, ભરૂચ, વડોદરા, દાહોદ, પંચમહાલ, વલસાડ, દમણ, દાદરાનગર હવેલીમાંથી ભારે વરસાદ, સુરત, તાપી, નવસારી, ડાંગ, ગીર સોમનાથ, અમરેલી, ભાવનગરમાં પણ વરસાદની આગાહી છે। અમદાવાદ, ગ્રામ્ય તેમજ ખેડા અને આણંદમાં પણ ભારે વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી। અત્યાર સુધી ગુજરાતમાં सीजनનો 85% વધારે વરસાદ નોંધાઈ ચૂક્યો છે। अगले 24 घंटे में मोस्टली प्लेसेस में जो है रेनफॉल देखा जा सकता है। उसके बाद डे 2 से जो है रेनफॉल में ड्रास्टिक रिडक्शन रहेगा, बट साउथ गुजरात में और मोस्टली जो है ईस्टर्न पार्ट ऑफ गुजरात में जो है छिटपुट बारिश देखी जा सकती है। उसके बाद से कुछ जगहों पे ही बरसात के चांसेस हैं। और अगर सौराष्ट्र की बात करें तो अगले 24 घंटे में जो है मैनी प्लेसेस में रेनफॉल के चांसेस है, मेनली साउथ रीजन ऑफ सौराष्ट्र। और छोटा उदयपुर में हैवी टू वेरी हैवी एट फ्यू प्लेसेस, और 1 और 2 प्लेसेस पे एक्सट्रीम रेनफॉल भी होने की संभावना है छोटा उदयपुर में। उसके साथ ही अगर हैवी रेनफॉल की बात, वेरी हैवी रेनफॉल की बात करें तो हैवी टू वेरी हैवी में भरूच, बड़ोदरा, पंचमहल, दाहोद एंड वलसाड, दमन, दादरा, नगर हवेली शामिल है, जिसमें हैवी से वेरी हैवी बारिश की संभावना है। सूरत, तापी, नवसारी, डांग और नॉर्थ में अहमदाबाद, खेड़ा, आनंद और सौराष्ट्र रीजन में सोमनाथ, अमरेली, भावनगर में हैवी रेनफॉल एट आइसोलेटेड प्लेसेस पे होने की संभावना है। हाँ, कोस्टल की बात करें तो अगले 5 दिनों के लिए भी गुजरात रीजन के कोस्ट में जो है कोस्टल वार्निंग दी गई है, जिसमें से तेज हवाएं चलेंगी जो कि 40 टू 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गस्टिंग टू 65 किलोमीटर पर आवर रहने की संभावना है।